मैं क्या बोल रहा हूँ? मैं क्या, मैंने क्या कहा? मैंने क्या कहा? क्या चढ़ोगे मेरे पे? चढ़ोगे मेरे पे? चढ़ोगे? अरे मेरी बात सुनोगे? मेरे 30 रुपए, 30 रुपए सैलरी आ गई यार। एक्सक्यूज मी, एक्चुअली ना मुझे ना मैं उधर से देख रहा था आपको, मतलब बहुत लाल लाल पहना आपने, अच्छे लग रहे हो। कौन हो? मैं लड़का, ये लड़की। आप ये तो हम भी जानते हैं। आप देख रहे तो आ जाओ। आप भी हो ना लड़के या फिर लड़की? क्या हो आप? सॉरी दिखता नहीं। सॉरी एक्चुअली मेरा तबीयत खराब है आज, तो दिख नहीं रहा। एक्चुअली मैं वहाँ से देख रहा था आज। दोगी यार। वेट लिसन, हाँ लिसन, मैं क्या कर रहा हूँ, मेरा तबीयत खराब है आज, और एक्चुअली डॉक्टर ने मुझे बोला है मेरा ना सर्दी और खांसी दोनों है। डॉक्टर ने ये कहा, सजेशन ये दिया है कि मतलब कोई लड़की अगर आपको किस करेगी तो आपका सर्दी खांसी गायब हो जाएगा, बुखार ऐसे गायब हो जाएगा। एक वहाँ पर खड़ी हुई है जस्ट लाइक रानो डी टाइप। नहीं, मैं अपनी पसंद से करूंगा ना, मतलब ऐसे थोड़ी किसी के पास चल। नहीं तो लड़की के लिए बोला है ना। अच्छा, आपकी लड़की नहीं है। ये लड़की नहीं है, वो लड़की नहीं है। नहीं मुझे जो पसंद होगी उनके पास जाऊंगा ना मैं। पसंद है आपको? मुझे आप पसंद है, आपके पास आए तो आप ही पसंद होगे ना। हो गया? क्या हो गया? बकवास खत्म हो गई आपकी? बकवास कर रहा आप यहाँ से जाएंगे? हूँ? अरे भाई साहब तो यार कैसी दूसरे ढूंढो चलो। आपकी है ये? तो एक किस में क्या मेरी थोड़ी हो जाएगी? जाओ। अरे पैसे दे दूंगा थोड़े बहुत जैसे चाहिए आपको तो। ओ हेलो मिस्टर, अरे पैसे क्या? एक्सक्यूज मी, एक्चुअली कुछ बताना था आपको। एक्चुअली ना मैं बैठ जाऊँ थोड़ा बता दूँ आपको। एक्चुअली ना मैं ना बहुत बीमार हूँ। एक्चुअली मेरे को ना सर्दी और खांसी हो गई है, और तो डॉक्टर ने ना दवाई लिखा, मैं दवाई मांगा तो दवाई की जगह उन्होंने कहा कोई लड़की अगर आपको किस करेगी तो आपका मतलब बुखार और सब मतलब गायब हो जाएगा, सर्दी खांसी। तो वो मैं बताने आया था आपको, क्योंकि मैं देख रहा था कि मतलब सबसे अच्छे आप बहुत क्यूट लग रहे हो मुझे। तो मतलब अगर आप क्या मतलब आपको? तो कहने का मतलब मैं वैसे मेरी कोई गर्लफ्रेंड तो है नहीं, इसलिए मैं सोच रहा था कि मैंने बोला भी डॉक्टर को गर्लफ्रेंड नहीं है मेरी, तो मैं किसको बोलूँ? तो बोले आप पहले सेटिंग कर लो, उसके बाद फिर मैं आपके पास आया था, आप मुझे अच्छी लगी तो मैं पागल हो आप? नहीं पागल नहीं, आपको देखने के बाद थोड़ा हो रहा हूँ। आगे जाओ अरे मतलब बीमार हूँ मैडम, आगे जाओ थोड़ा सा मैडम, मतलब सुन तो लो। एक छोटा सा क्यों मतलब पागल हो क्या? किसी की जिंदगी बच जाएगी, मतलब मैडम सुन। अरे जाओ मैडम किसी की जिंदगी बच थप्पड़ जाएगी खाना है? मैडम, ऐसा करोगे? थप्पड़ खाना सुन लो है? ना। नहीं खाना है। नहीं खाना आप मारोगे प्यार से ना, थप्पड़ ही मार लो, कहीं ठीक हो गया तो जाओ यार। मतलब ऐसा करोगे मैडम? अरे जाओ ना। मतलब ऐसा करो। अरे मैडम मतलब सुन तो लो, क्या मतलब सुन लो। रुको मैं दिलवाता हूँ। लड़की सुनो सही, सुनो यार, अरे भाई सुनो ना यार, सुनो तो सही। मैं क्या बोल रहा हूँ? मैंने क्या कहा? क्या चढ़ोगे मेरे पे? चढ़ोगे मेरे पे? चढ़ोगे? अरे मेरी बात सुनोगे? चढ़ोगे मेरे पे? कैमरा लगा यार, मजाक कर रहे हैं भाई। अरे मजाक कर रहे हैं, प्रैंक चल रहा है भाई। यार आप तो यार मारने वाले आ गए यार, सॉरी। तो मैडम सुन तो लो, मतलब मैं जो बोल रहा हूँ मान जाओ, मतलब पागल हो क्या? मतलब थोड़ा सा मतलब। अरे जाओ। अरे मतलब ऐसा करोगे मतलब? अरे जाओ ना। अरे ऐसा क्या कर रहे हो मैडम? अरे मतलब सुनो सही, नहीं सुनो मैं पागल नहीं। अरे मैं कुछ नहीं है, मतलब वहाँ पे वो है कैमरा है, कैमरा मैं शूट कर रहा हूँ, कैमरा लगा है उधर यार, मतलब प्रैंक शूट कर रहा हूँ यूट्यूब चैनल से हूँ। हाय तो कर दो, ठीक है, थैंक यू।